हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हमारे पास एक गाड़ी है टाटा नैनो। इसका मिस फायरिंग हो रहा है। देखिए, इसका कोयल कोड वायर सब नया डाला है, फिर भी चालू मिसिंग हो रहा है फ्रेंड्स। चालू करो शक्ति गाड़ी। ये देखो चेक इंजन कैसा बिल्ड करता है। ये चेक इंजन कंटिन्यू ब्लिंकिंग कर रहा है और गाड़ी भी देखिए। गाड़ी भी मिस फायरिंग कर रही है, इंजन भी हिल रहा है और यहाँ पे साइड में गाड़ी निकल रहा है। आवाज आ रहा है और ये मिस फायरिंग का उन्होंने कॉइल डाला है। ये कॉइल है, ये दो कोड वायर है, दोनों नया है, फिर भी नया हो रहा है। प्रॉब्लम सॉल्व। फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ इसका प्रॉब्लम क्या है, तो वीडियो पे बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स, इसका हम लोग सबसे पहला कॉइल तो नया है, कोड वायर भी नया है, तो इसका प्लग चेक करेंगे। इसका प्लग खोलेंगे हम लोग, प्लग खोल के लेंगे, प्लग देखेंगे नया है क्या नहीं है। अरे गाड़ी ला के छोड़ो ना, तो लगे रहने दे गाड़ी इधर ही, बाद में लेके जाओ। ये प्लेट तो गंदा हो गया फ्रेंड्स, थोड़ा इस पे गंदा आया है और इसका एक गैप भी थोड़ा छोटा है, गैप थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। प्लग हम लोग दूसरा डाल के देखेंगे। ये देखिए, ये तो पूरा टच हो गया, इसमें ऑयल भी आ रहा है। तो दोनों प्लग चेंज करके देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये दो एरर आ रहा है, एक सिलेंडर मिस फायरिंग, दूसरा करो, और सिलेंडर मिस फायरिंग 1 डिटेक्टेड। तो ये दो एरर आ रहे थे, इसको हम डिलीट करके लेंगे। डिलीट करो। तो हम इसको डिलीट करके देखेंगे। और मैंने फ्रेंड्स इसका प्लग, ये देखिए, दोनों प्लग फ्रेंड्स मैंने क्लीन करके लिया है। देखिए, पॉलिश पेपर मारा है और दोनों का गैप भी बढ़ा दिया है मैंने थोड़ा। ये देखिए, ये दोनों, क्योंकि अंदर का जो ये पॉइंट है, वो पॉइंट बड़ा होना चाहिए। बहुत सी गाड़ियों का पॉइंट ख़त्म हो जाता है, वो पॉइंट के ऊपर ही पता चलेगा प्लग सही कि नहीं। और बाकी प्लग शॉर्ट सर्किट रहे तो यहाँ पे काला पड़ेगा, और बाकी प्लग तो अच्छा दिख रहा है फ्रेंड्स। तो ये कौन सी कंपनी के? चैम्पियन कंपनी के फ्रेंड्स। ये देखिए, चैम्पियन कंपनी के हैं ये दोनों प्लग। तो ये प्लग अब मैंने साफ़ किया, अभी क्लीन किया है। बाकी इसका कोड वायर तो और कोयल तो दोनों भी नए हैं। तो हम लोग ये लगा के देखेंगे, फिर शायद इसका मिस फायरिंग ख़त्म हो जाएगा। इसका प्लग टाइट करके लिया फ्रेंड्स मैंने। इसका कोड वायर लगा लेंगे। ये हमारा 2 नंबर,
2 नंबर ये अंदर आएगा। ये देखिए ये 2 नंबर है। क्यों काम ना कुछ बोलता है, खाली बैठने को देखने को बोलता है। ये 1 नंबर है, 1 नंबर यहाँ पे लगाएंगे। 1 नंबर ये बेल्ट की तरफ से 1 नंबर आएगा, फिर उसके बाद 2 नंबर आएगा, ये ऐसा आप देख सकते हैं। और इसको जो प्लग पाना लगता है वो 16 का प्लग पाना लगता है, तो 17 का भी आप बिठा सकते हैं। जो व्हील पान आता है नैनो के अंदर तो वो 17 का रहता है, तो वो भी फिटिंग हो जाएगा, प्लग उससे भी खुलने आएगा। तो मैंने उससे खोला है। ये देखिए ये व्हील पाना है गाड़ी का, ये दूसरे साइड से प्लग भी खुलने को दिया है उन्होंने, तो ये हमने लगा दिया। अब इसका स्टार्टर मार के देखेंगे, चालू करके देखेंगे हम लोग। ये देखिए अभी इंजन हिल रहा भी नहीं है, ये साइलेंसर फटा है बोल के इसका आवाज़ आ रहा है, ये फड़ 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 जो आवाज़ आ रहा है। ये देखिए यहाँ पे काला। बाकी हमारा इंजन अब स्मूथ हो गया है। देखिए इंजन हिल रहा नहीं है, एकदम जगह पे है। और हमारा चेक इंजन भी गया। ये देखिए हैंड ब्रेक का लाइट लगा है, चेक इंजन भी चला गया। रेस करो। एरर भी अभी कुछ नहीं आ रहा है। ये देखिए नो कोड्स फाउंड, एरर भी क्लियर हो गया। हम लोग इसको ट्रायल मार के देखेंगे रनिंग में आता है क्या फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। इसका हम लोग अभी कवर लगा के लेंगे, फिर इसके बाद ट्रिक छोटा ट्रायल मार के आएंगे फ्रेंड्स। दोस्तों हम लोग ट्रायल को आए ले। ये देखिए गाड़ी का ट्रायल मार रहे नैनो का, खड्डे में से रफ रोड पे भी चल रहे हम लोग। अभी चेक इंजन कोई नहीं आ रहा है, मिस फायरिंग भी नहीं हो रहा है, गाड़ी स्मूथ चल रही है। गाड़ी अंदर वैसा आवाज़ नहीं आ रहा, साइलेंसर जो इसका फटा है। तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया फ्रेंड्स। हम लोग 10 किलोमीटर पे ट्रायल मार रही इसका, अभी तक तो एरर नहीं आया। फ्रेंड्स हम लोग ट्रायल मार के आए, अभी ओके। देखिए चेक इंजन में नहीं लग रहा है, और गाड़ी का प्रॉब्लम करने के लिए कस्टमर ने बहुत कुछ किया था पहले, क्योंकि ये गाड़ी जो है गैरेज से आई है। तो फ्रेंड्स ये गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है हमारा। तो आप लोगों ने देखा कि हमने सिर्फ कॉइल कोड वायर इतने पे नहीं किया, जैसे कि कस्टमर ने सिर्फ कॉइल और कोड वायर चेंज किया, प्लग चेंज नहीं किया, जिसके से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो मैंने चेक किया तो कॉइल नहीं आया है, कोड वायर भी नहीं आया, लेकिन प्लग जो नहीं थी, तो मैंने प्लग को सेटिंग करके, उसका गैप सेटिंग करके, क्लीन करके, और फिर वापस जब फिटिंग किया तो उसका चेक इंजन भी चला गया और उसका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया। तो आप लोग का भी गाड़ी में ये 3 चीज़ डाल के देखिए, क्योंकि मिस फायरिंग का और ओवर टेम्परेचर का भी दोनों एरर सेम लगता है, तो जिससे समझ में नहीं आता। तो सबसे पहले अगर मिस फायरिंग प्रॉब्लम है, आप स्कैनर रहेगा आपके पास, OBD रहेगा, तो वो लगा के पहले एरर चेक कीजिए उसका क्या प्रॉब्लम आ रहा है। फिर उसके बाद आप कॉइल, कोड वायर, प्लग चेंज करके देखिए। अगर ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम आ रहा है तो उसका फ़ैन, सेंसर, रेडिएटर
ये वाटर पम्प ये चेक कर सकते हैं आप लोग। तो फ्रेंड्स बिना प्रॉब्लम फाइंड आउट किए डायरेक्ट कोई चीज़ चेंज मत कीजिए। जैसे एक भाई ने मेरे को बोला आपका एक वीडियो देख के मैंने कोड वायर चेंज किया लेकिन मेरा प्रॉब्लम सॉल्व ही नहीं हुआ और मेरे कोड वायर के पैसे खर्च हो गए, मेरा लॉस हो गया। तो मैं कभी वीडियो में बोला ही नहीं आप लोगों को कि डायरेक्ट चेंज करो। मैं हमेशा आप लोग को एक ही बोलता हूँ, कोई दूसरी गाड़ी का रहेगा तो उसका डाल के देखो, क्योंकि गैरेज में शोरूम में रहते कभी कभी, नहीं तो आप रुको, कोई आपका फ्रेंड्स रहेंगे, दोस्त रहेंगे, उनका चीज़ें है ना, उनका गाड़ी का डाल के देखो, प्रॉब्लम अगर फिक्स हो रहा है 100% सॉल्व हो रहा है तो फिर आप लोग नया मंगा सकते हैं, नया चेंज कर सकते हैं और चेंज करके आपसे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग मेरा वीडियो पूरा देखते नहीं, भगा भगा के देखते, जिससे क्या प्रॉब्लम हो रहा है कि बहुत से लोग है ना वही सवाल करते जो कि मैंने उसमें बताया। जैसे कि बहुत से लोग पूछते हैं कि इसका कोड वायर का प्राइस क्या है, फुल पम्प का प्राइस क्या है और इसको पहले स्टार्टिंग में कैसा खोलने का है, फिटिंग करने का है। आप लोग भगा के देखेंगे तो आपको पूरा नॉलेज मिलेगा ही नहीं। तो प्लीज़ आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप भगा के मत देखो। मेरा वीडियो 5 मिनट का 10 मिनट का वीडियो रहता है, पूरी तरह से देखो, आप लोगों के लिए मैं बनाता हूँ और आप लोग ठीक तरह से देखना फ्रेंड्स, क्योंकि आप लोग वही सवाल पूछते हो जो मैंने वीडियो में बताया है। बहुत से कस्टमर लोग मेरे को ऐसा पूछ रहे हैं और ऐसा सब्सक्राइबर है जो भगा के देखते, जिसकी वजह से आपको समझ में नहीं आएगा। भगा के मत देखो फ्रेंड्स। आप लोग के लिए मेरे को वीडियो लाने के लिए मेरे को 2-3 दिन जाते, तो एडिटिंग करके कट करके सब अपलोड करने के लिए मेरे को 2-3 दिन लगते हैं। तो आप लोग 10 मिनट का वीडियो नहीं देखते। तो फ्रेंड्स प्लीज़ देखिए पूरी तरह से, तो आपको नॉलेज में मिलेगा और उसको समझ में भी आएगा। मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो फ्रेंड्स, और इंस्टाग्राम पर फॉलो करो। इंस्टाग्राम पर मेरे को वीडियो फ़ोटो शेयर कर सकते हैं वहाँ पे, तो मैं वहाँ पे आपका वीडियो देख के आपको प्रॉब्लम बता सकता हूँ, फ़ोटो देख के एरर क्या आ रहा है। तो मेरे को फॉलो करो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को फ्रेंड्स, और मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।